The death toll in the Allahabad tragedy has risen to 37. There's chaos that continues across the city. Families looking for their loved ones after last evening's stampede at the railway station. In fact, the Allahabad commissioner was heckled this morning outside a hospital. Meanwhile, the news that's just coming in is that UP Minister Azam Khan has resigned from the post of the Kumbh Mela in charge. Let's listen in to him. मेरे जिम्मे जो जिम्मेदारी थी अध्यक्ष की हैसियत में वो कुंभ मेले की थी। रेलवे स्टेशन की जिम्मेदारी तकनीकी तौर पर मेरी नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद भी मैं समझता हूं कि कहीं भी अगर इंसानी नुकसान होता है और वो धर्म से जुड़ा हो तो वो आम मौत से ज्यादा दुखद विषय है, दुख का विषय है। और मेरे जैसा भावुक व्यक्ति रात भर इन हालात के तहत मुतासिर रहा, मैं सो नहीं सका और इसे मैं अपनी अखलाकी जिम्मेदारी मानता हूँ। गो के न ये उत्तर प्रदेश सरकार से मुताल्लिक है न मुझसे मुताल्लिक है। कुंभ की तमाम रसूमात को, स्नान को बहुत कामयाबी से हमने संपन्न कराया। बेहतरीन थी, रोशनी थी, चिकित्सा का इंतजाम बहुत अच्छा था, आज भी है और बिल्कुल साफ पानी मिला और पहली बार कानपुर की ट्रेनरीज 100% बंद हुई और इसकी तारीफ सभी ने की। फिर भी कल के हादसे ने मुझे बहुत आहत किया है और मैं अपनी अखलाकी जिम्मेदारी समझते हुए मेले के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे रहा हूँ और ये सूचना मैं आपको देने के साथ साथ ही मुख्यमंत्री जी को भी भेज रहा हूँ।